जिले के कई इलाकों में बीते 2 दिनों से हो रही लगातार भारी बारिश ने किसानों की धान की फसल को भारी नुकसान पहुंचाया है। खेतों में पानी भर जाने से फसल झुक गई है और सड़ने लगी है, जिससे किसानों को भारी आर्थिक नुकसान झेलना पड़ रहा है। देवलौन, गोहपारू, बुढ़ार और सोहागपुर क्षेत्र में इसका सबसे ज्यादा प्रभाव देखा गया है। कई किसानों ने बताया कि अब कटाई का समय करीब था, लेकिन अचानक हुई बारिश ने उनके पूरे मौसम की मेहनत पर पानी फेर दिया। किसानों ने प्रशासन से मांग की है कि फसलों का तत्काल सर्वे कराकर जल्द मुआवजा दिया जाए, ताकि उनकी आर्थिक स्थिति संभल सके। मौसम विभाग के अनुसार जिले में अगले 24 घंटे तक हल्की से मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है।